अंदर की तरफ घुमाया, नीचे की तरफ लिया, साइड से लिया ऊपर, फिर ये लिया ऊपर से लेके नीचे की तरफ लिया, सीधा ऊपर नहीं लेना है, साइड से ऊपर ताकि ये अंदर की तरफ मुंह हो। अरे ट्रीटमेंट नहीं करने वाले 10 वजह से ताकत भी लगती है। ठीक है, अगर पेशेंट उठता है तो पेशेंट के पैर के ऊपर पैर रख सकते हैं या उसको दबा सकते हैं। ठीक है, एक हुआ। दूसरा, कमर के पीछे हाथ, ये अंदर हाथ डाला, पेट में लॉक कर दीजिए। लो। ठीक है, क्लेविकल पूरा सेट है। ठीक है, कितना टेक्निक हुआ ये? एक और टेक्निक ऐड करो।